हे माँ, तेरा स्मरण मात्र ही एक अद्भुत छंद है। जग में उज्जवल नाम तेरा, न आदि न अंत है। मैं माँ शारदे को नमन करती हूँ और माँ के श्री चरणों में अपनी 2 पंक्तियों को रखती हूँ। सुनिएगा। माँ के श्री चरणों में नमन करती हूँ बारंबार, अभिमान माँ भारती पर नमन करती हूँ बारंबार। कविता हूँ, कविता से सजाती हूँ माँ के चौखट को, देवभूमि उत्तराखंड को नमन करती हूँ बारंबार, नमन करती हूँ बारंबार। आज हम लोग यहाँ पर बसंत ऋतु के आगमन की खुशी में और उसके शुभ उपलक्ष्य में हम यहाँ पर एकत्रित हुई हैं और मेरे सामने बहुत हमारे कवित्राएँ यहाँ पर एकत्रित हुई हैं और हम सभी अपनी रचनाओं से आज बसंत के रंग यहाँ पर बिखेरने वाले हैं। हम लोग भी अपनी रचनाओं से आपको सरोकार करेंगे और आज मैं आप लोगों को यहाँ पर आई हुई कवित्रियों से आप लोगों का परिचय कराती हूँ। मैं सबसे पहले हरिद्वार से सीमा भारद्वाज जी का स्वागत करती हूँ, आपका अभिनंदन करती हूँ। और मेरे बगल में बैठी हैं नीलम बिष्ट उर्फ निक्की पुष्कर जी, मैं आपका स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। और मैं डॉक्टर कविता भट्ट शैलपुत्री जी का अभिनंदन करती हूँ, स्वागत करती हूँ। और पल्लवी रस्तोगी जी का स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ और सम्मानित मंच को प्रणाम करती हूँ। जैसा कि अभी कविता जी ने बताया कि वसंत का आगमन होने वाला है और वसंत पंचमी से वसंत की शुरुआत होती है। वसंत पंचमी के दिन ही हम लोग माँ सरस्वती का प्रकटोत्सव भी मनाते हैं। तो मेरी कविता की जो प्रथम कुछ मुक्तक हैं वे माँ वीणा वादिनी को समर्पित हैं और मैं माँ शारदे को नमन करते हुए अपना कविता पाठ शुरू कर रही हूँ। धन्यवाद आपका। आदि शक्ति माँ दुर्गा के तेज से प्रकटी महामाई, बुद्धिदायिनी विद्यादायिनी माँ सरस्वती कहलाई, माँ सरस्वती कहलाई। देवों ने जब प्रसन्न होकर दिया था माता को वरदान, देवों ने जब प्रसन्न होकर दिया था माता को वरदान, पंचम तिथि को सभी करेंगे माँ शारदे तेरा गुणगान, माँ शारदे तेरा गुणगान। कला की देवी इसी दिवस पर वसुंधरा पर आई थी, कला की देवी इसी दिवस पर वसुंधरा पर आई थी। इसी दिवस पर माँ शबरी ने प्रभु को बेर खिलाए थे, प्रभु को बेर खिलाए थे। आज प्रकृति भी देखो कैसे लेती है अंगड़ाई, आज प्रकृति भी देखो कैसे लेती है अंगड़ाई। प्रेम और उल्लास की छटा देती है चहूर दिखाई, देती है चहूर दिखाई। मानव ने रख दिए आवरण कंबल और रजाई, मानव ने रख दिए आवरण कंबल और रजाई। ऋतुराज ने कैसे कैसे रंगों से धरती आज सजाई, धरती आज सजाई। जोश और उत्साह का जन जन में हुआ है अब संचार, जोश और उत्साह का जन जन में हुआ है अब संचार। कायाकल्प हुआ सृष्टि का, कायाकल्प हुआ सृष्टि का, नवोर्जित है ये संसार, नवोर्जित है ये संसार। एक कहावत है, चेंज इज़ द लॉ ऑफ लाइफ। यदि हमें प्रगति के पथ पर बढ़ना है और उन्नति करनी है तो हमें अपने आप को पल पल बदलना होगा और ये बदलाव सृष्टि से बेहतर हमें कोई नहीं सिखा सकता। तो कायाकल्प हुआ सृष्टि का, नवोर्जित है अब संसार। बहुत बढ़िया। सीख प्रकृति से लेकर हम, सीख प्रकृति से लेकर हम नियमबद्ध बन जाएं, छोड़ प्रमाद नई चेतना जीवन में अब लाएं। प्रमाद यानी आलस्य,
छोड़ प्रमाद नई चेतना जीवन में अब लाएं। हे वीणा वादिनी माँ पद्मासना, हे वीणा वादिनी माँ पद्मासना, करते हैं हम तेरा ध्यान। मिटा धरा की जड़ता को, हर लो सारे तम और अज्ञान, हर लो सारे तम और अज्ञान, हर लो सारे तम और अज्ञान। धन्यवाद। बहुत सुंदर प्रस्तुति आपने दी सीमा जी। और मैं अभी नीलम बिष्ट जी को बुलाती हूँ, उससे पहले दो पंक्तियाँ कहती हूँ। हर तरफ हरियाली सी हुई है मेरी जिंदगी, क्या बात। रूप यौवन सी लगने लगी मुझे मेरी जिंदगी। नदियाँ सागर में मिली मिश्री सी घुल गई, मन भावन सी लगने लगी मुझे मेरी जिंदगी। जी हाँ, अभी आगमन होने ही वाला है बसंत का, तो इसी उपलक्ष्य में ये पंक्तियाँ थी और मैं नीलम बिष्ट जी का स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। आप आइए अपने वक्तव्य को बोलिए। बहुत बहुत धन्यवाद कविता जी। और बसंत के आगमन पर चंद पंक्तियाँ मैं भी आप सबके सम्मुख रखती हूँ कि नव पल्लव पुष्पों से सज्जित हरित माँ को करके संचित, नव पल्लव पुष्पों से सज्जित हरित माँ को करके संचित, जिसको देख हुआ हिय हुलसित, जिसको देख हुआ हिय हुलसित, कोयल भी कूकती मीत मीत, सखी देखो आया ऐसा ऋतु बसंत। बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया। वसुधा ने ओढ़ा वर्ण पीत, वसुधा ने ओढ़ा वर्ण पीत, छाया अधरों पर मधुर गीत, हो जाता है हर मुखड़ा प्रफुल्लित, तृण तृण भी लगता है शोभित, सखी देखो आया ऐसा ऋतु बसंत। बहुत सुंदर। सखी देखो आया ऐसा ऋतु बसंत। मेरे मन में उमड़ा है प्रीत, मेरे मन में उमड़ा है प्रीत, पर मिला नहीं है मन का मीत, मेरे मन में उमड़ा है प्रीत, पर मिला नहीं है मन का मीत। कोई तो हो ले हृदय को जीत, कोई तो हो ले हृदय को जीत, है जीवन की भी यही तो रीत, है जीवन की भी यही तो रीत, सखी देखो आया ऐसा ऋतु बसंत। बहुत बहुत बढ़िया। और अब एक छोटी सी गीत की प्रस्तुति। क्यों बाराए फिरे आवारा, क्यों बाराए फिरे आवारा, किसकी खोज में ये जग सारा, क्यों बाराए फिरे आवारा। क्या बात। ढूंढो तो पालोगे मोती, ढूंढोगे पालोगे मोती, वैसे सागर खारा है सारा, क्या कहने, वैसे सागर खारा है सारा, क्यों बाराए फिरे आवारा, किसकी खोज में ये जग सारा। मन ठहरा यौवन के नारा, मन ठहरा यौवन के नारा, बीती जाए उम्र की धारा, बहती जाए उम्र की धारा, क्यों बाराए फिरे आवारा। तू तन माटी मैं तन माटी, तू तन माटी मैं तन माटी, माटी माटी ये संसार, वाह वाह, क्या कहने, वाह, बहुत सुंदर, माटी माटी
राजा क्यों बौराए, फिरे आवारा किसकी खोज में ये जग सारा। बहुत सुंदर प्रस्तुति निक्की पुष्कर जी, क्यों बौराई। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुरीली आवाज़ में आपने प्रस्तुति दी है। बहुत धन्यवाद करती हूँ आपका। और मैं अभी डॉक्टर कविता भट्ट जी को, शैलपुत्री जी को आमंत्रित करती हूँ और आप आइए और यहाँ पर प्रस्तुति दीजिए। 2 पंक्तियों में बुलाना चाहूँगी। प्रांगण के हरे भरे बाग में बहार बनकर आया बसंत, प्रांगण के हरे भरे बाग में बहार बनकर आया बसंत, श्रृंगार के वे हर दिशा अति सुंदर छाया बसंत, अति सुंदर छाया बसंत। आपका स्वागत करती हूँ, आइए जी। बहुत बहुत धन्यवाद कविता जी। और बसंत के इस उत्सव को मनाने के लिए आज हम सभी यहाँ पर एकत्र हुए हैं। और चंद पंक्तियाँ मैं देशभक्ति की रचना से प्रारंभ करूँगी। वसंत है तो दिलों में भी वसंत खिले, और वसंत निश्चित रूप से दिल का ही होता है। स्वागत है। तो चंद पंक्तियों से प्रारंभ करूँगी, एक गीत के माध्यम से आपके दिलों तक पहुँचने का प्रयास करती हूँ। कि सीमा पर सरसों खिल जाए कांटों का हो अंत, सीमा पर सरसों खिल जाए कांटों का हो अंत, बारूद नहीं बस हो गुलाल और प्रीत सजे सब रंग। बहुत सुंदर। मेरे भारत वर्ष का ऐसा हो बसंत, मेरे भारत वर्ष का ऐसा हो बसंत, कर्म योग कुंजी हो गूंजे गीता सार अनंत, कर्म योग कुंजी हो गूंजे गीता सार अनंत, बस मानवता सजी रहे कोई जाति धर्म ना पंथ, बस मानवता सजी रहे कोई जाति धर्म ना पंथ, मेरे भारत वर्ष का ऐसा हो वसंत। बहुत सुंदर। मेरे भारत वर्ष का ऐसा हो वसंत। अभी कुछ दिन पहले बालिका दिवस गया है, और बालिकाओं की शिक्षा और बालिकाओं की रक्षा दोनों हमारा नैतिक कर्तव्य है। बालिकाओं को समर्पित 2 पंक्तियाँ। हर बेटी ऐसे लहराए जैसे उड़े पतंग, हर बेटी ऐसे लहराए जैसे उड़े पतंग, डोरी इसकी कटे नहीं ये छूले दिशा दिगंत। डोरी इसकी कटे नहीं ये छूले दिशा दिगंत, मेरे भारत वर्ष का ऐसा हो वसंत, मेरे भारत वर्ष का ऐसा हो वसंत। एक जवान जो सीमा पर रक्षा करता है देश की, और एक किसान जो खेतों में अन्न उगाता है। जवान जब छुट्टी पर घर आता है तो कुछ दिनों के लिए वो भी किसान बन जाता है। और उनको समर्पित 2 पंक्तियाँ। खेतों में चलता रहे कलेवा गोरी प्रियतम संग, खेतों में चलता रहे कलेवा गोरी प्रियतम संग, हर थाली में रहे निवाला कोई राजा ना रंक, हर थाली में रहे निवाला कोई राजा ना रंक, मेरे भारत वर्ष का ऐसा हो वसंत। बहुत सुंदर। मेरे भारत वर्ष का ऐसा हो वसंत, मेरे भारत वर्ष का ऐसा हो वसंत, मेरे भारत वर्ष का ऐसा हो वसंत। तो ऐसे वसंत की कल्पना हम सब लोग यहाँ पर कर रहे हैं, और बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत सुंदर प्रस्तुति कविता जी, बहुत सुंदर। मेरे भारतवर्ष का ऐसा हो बसंत। और अब मैं आमंत्रित करना चाहूँगी पल्लवी रस्तोगी जी को। आप आइए और मैं 2 पंक्तियों से बुलाना चाहती हूँ। मन में उमंग धानी चुनर को ओढ़ खूब मन में भाया बसंत, मन में उमंग धानी चुनर को ओढ़ खूब मन
भाया बसंत पीली सरसों के बाग से भरे, प्रेम रंग में इठलाया बसंत, प्रेम रंग में इठलाया बसंत। स्वागत है आपका। आप आइए और अपनी प्रस्तुति दीजिए। बहुत आभार आपका। स्वागत। सभी को बसंत ऋतु के आगमन की हार्दिक शुभकामनाएं देते हुए अपना एक गीत आप सबके सामने रखना चाहती हूँ, सुनिएगा। स्वागत है। स्वागत है। खिलने को व्याकुल हर एक कली, खिलने को व्याकुल हर एक कली, खुश हो जीवन की ओर चली, खिलने को व्याकुल हर एक कली, खुश हो जीवन की ओर चली। अब गम के काले मेघ छटे, अब गम के काले मेघ छटे, और चिंताओं की शाम ढली, खिलने को व्याकुल हर एक कली, खुश हो जीवन की ओर चली। बंद निवेदित करती हूँ, सुनिएगा। स्वागत है। स्वागत। मौसम लगता अलबेला है, आई बसंत की बेला है, मौसम लगता अलबेला है, आई बसंत की बेला है, आनंद उसी का दुगना है जिसने पतझड़ को झेला है, आनंद उसी का दुगना है जिसने पतझड़ को झेला है। अब महका हुआ हर एक गाँव, अब महका हुआ हर एक गाँव, और खुशबू बिखरी गली गली, खिलने को व्याकुल हर एक गली, खुश हो जीवन की ओर चली। दूसरा बंद सुनिएगा। स्वागत है। हर फूल चढ़ा है नया रंग, भौरे भी खुश फूलों के संग, हर फूल चढ़ा है नया रंग, भौरे भी खुश फूलों के संग, पुरवाई इठलाती डोली, हर जीवन आई नई उमंग, पुरवाई इठलाती डोली, हर जीवन आई नई उमंग, हरियाली लाई खुशहाली, हरियाली लाई खुशहाली, मन भावन ऋतु ये लागे भली, खिलने को व्याकुल हर एक कली, खुश हो जीवन की ओर चली। अब अंतिम मन सुनिएगा। स्वागत है। स्वागत है। यौवन ने भीली अंगड़ाई, छवि देख पिया की मुस्काई, यौवन ने भीली अंगड़ाई, छवि देख पिया की मुस्काई, हर्षित होकर तन मन नाचे, देखो सबको मस्ती छाई, हर्षित होकर तन मन नाचे, देखो सबको मस्ती छाई, सज धज कर इतरा कर प्रियसी, सज धज कर इतरा कर प्रियसी, अपने प्रियतम की ओर चली, व्याकुल हर एक कली, खुश हो जीवन की ओर चली। अब गम के काले मेघ छटे, अब गम के काले मेघ छटे, और चिंताओं की शाम ढली, खिलने को व्याकुल हर एक कली, खुश हो जीवन की ओर चली, खिलने को व्याकुल हर एक कली, खुश हो जीवन की ओर चली। बहुत सुंदर पल्लवी, रंग बिखेर दिया आपने, बहुत सुरीली आवाज में प्रस्तुति दी है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। अब मैं कविता जी को भी आमंत्रित करूंगी। उससे पहले मेरी एक और छोटी सी कविता है, मैं उसका पाठ करते हुए और फिर कविता जी को आमंत्रित करती हूँ। कविता जी जानी मानी कवित्री हैं, तो एक कविता छोटी सी और मेरी। ये कविता मैंने बेटियों के ऊपर दी है। जिस तरह से वसंत प्रकृति में रंग भरने का काम करता है, उसी प्रकार बेटियाँ हमारे जीवन में रंग भरती हैं, हमारे घरों में रौनक लाती हैं। तो ये कविता मेरी बेटियों के लिए है और उन्हें समर्पित है। स्वागत। ये देश पुरातन संस्कृति का संस्कार यहाँ पर दिखते हैं, ये देश पुरातन संस्कृति का संस्कार यहाँ पर दिखते हैं, फिर भी अंगज और कन्या में हम भेदभाव क्यों करते हैं। आज भी कुछ इलाके ऐसे हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो लड़कियां इतनी आगे जा रही हैं, फिर भी बेटी और बेटे में अंतर करते हैं। फिर भी अंगज और कन्या में हम भेदभाव क्यों करते हैं। कुदरत ने तो भेद बनाया था,
कुदरत ने तो भेद बनाया था, हम भेद भाव क्यों कर बैठे। ये कुल दीपक की जननी है, इस पर ही सवाल उठा बैठे। ये कुल दीपक की जननी है, इस पर ही सवाल उठा बैठे। बेटी के जन्म पर कहीं कहीं कुछ ऐसे जताया जाता है, जैसे भूल हुई हो मैया से आक्षेप लगाया जाता है। जैसे भूल हुई हो मैया से आक्षेप लगाया जाता है। बिटिया को पढ़ा कर क्या होगा, ऐसा सोचते हैं माता पिता। बिटिया को पढ़ा कर क्या होगा, इसे अगले घर भी तो जाना है, क्यों खर्च करें इसकी शिक्षा पर, अभी दहेज भी तो जुटाना है, अभी दहेज भी तो जुटाना है। वर के माता पिता से मेरा ये अनुरोध कि मत दीजिए उस पिता पर, मत डालिए दबाव, क्योंकि उसने भी बराबर खर्च किया है अपने आपके बेटे के बराबर अपनी बेटी की शिक्षा पर। मत डालिए उस पर दहेज का दबाव, ताकि वो बेटी अपने पिता पर बोझ न बने। जी बहुत बढ़िया। बिटिया को पढ़ा कर क्या होगा, उसे अगले घर भी तो जाना है, क्यों खर्च करें इसकी शिक्षा पर, अभी दहेज भी तो जुटाना है। संरक्षित करने को बिटिया क्यों मुहिम चलानी पड़ती है, संरक्षित करने को बिटिया क्यों मुहिम चलानी पड़ती है। अपने घर की दुहिता तनुजा क्यों घर से बाहर डरती है, अपने घर की दुहिता तनुजा क्यों घर से बाहर डरती है। बेटों को हमें शिक्षित करना पड़ेगा, ताकि हमारी बेटियों को बाहर जाकर सुरक्षा मिल सके। बेटियों की शिक्षा की आवश्यकता नहीं है, यहाँ बेटों को शिक्षित करने की आवश्यकता है। अपनों से ही संवाद करें, अपनों से ही संवाद करें। परिवार में जो कुछ असर आए, गहराई से सोचें मिलकर, बदलाव की राह नजर आए। गहराई से सोचें मिलकर, बदलाव की राह नजर आए। न्यायिक समाज की रचना में, न्यायिक समाज की रचना में भागीदारी करनी होगी। और बेटी क्या मांगती है आपसे, न्यायिक समाज की रचना में भागीदारी करनी होगी। सौहार्द और सम्मान की अब साझेदारी करनी होगी। सौहार्द और सम्मान की अब साझेदारी करनी होगी। और लास्ट वाला मेरा जो मुक्तक है, चाहे बिटिया हो या पुत्र रत्न, देखिए माँ के लिए दोनों बराबर हैं। मैं कहती हूँ आपके लिए भी दोनों बराबर होने चाहिए, चाहे बिटिया हो या पुत्र रत्न। ये दोनों कर्णधार हमारे हैं, दोनों ही जिगर के टुकड़े हैं, दोनों ही आँख के तारे हैं, दोनों ही जिगर के टुकड़े हैं, दोनों ही आँख के तारे हैं। हम प्रेम से पोषित करें इन्हें, ये दोनों नयन हमारे हैं। हम प्रेम से पोषित करें इन्हें, ये दोनों नयन हमारे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। और मेरा ये अनुरोध है कि हर पिता अपनी बेटी को सहयोग दे, अपनी बेटी पर विश्वास रखे, तो आपकी बेटी जरूर आपके सपनों को पूरा करेगी, आपकी उम्मीदों पर खरा उतरेगी। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। और अब मैं कविता जी को आमंत्रित करती हूँ उनकी कविता के साथ। थैंक यू सो मच। बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों को प्रणाम करती हूँ और माँ शारदी को नमन करती हूँ। अपना काव्य पाठ शुरू करती हूँ एक छंद के माध्यम से। माँ शारदी की महिमा फागुन की बहार, पीताम्बर से सजा है सरसों का दरबार। सरसों का दरबार, आम्रे मंजरी की बौर, हरे भरे पेड़ हैं नव सृजन का दौर। गीतों को सजाकर लेखनी को सवार दे, बसंत के विहान में सुर देती माँ शारदे, सुर देती माँ शारदे। चार पंक्तियाँ अपने परिचय की बोलना चाहूँगी। कहती हूँ, प्रकृति की बेटी हूँ, शब्द साहित्य ही संचय मेरा। प्रकृति की बेटी हूँ, शब्द साहित्य ही संचय मेरा। ऐसा प्रांत जहाँ संस्कारों का होता क्रमचय सवेरा। साहित्य, संस्कृति और संस्कार का गढ़ है मेरा दून।
साहित्य संस्कृति संस्कार का गढ़ है मेरा दून, कविता को सार्थक करती देवभूमि ही परिचय मेरा, देवभूमि ही परिचय मेरा। एक गीत रखना चाहूंगी आप लोगों के सामने। धन्यवाद। और उससे पहले गीत की एक भूमिका आप लोगों के सामने रखती हूँ मुक्तक के माध्यम से, छोटी सी। लोग कहते हैं मैं गाती हूँ, लोग कहते हैं मैं गाती हूँ, मैं तो उनकी यादों को गुनगुनाती हूँ। विरह बेला को महसूस कर सांसों की सरगम सुनाती हूँ। विरह बेला को महसूस कर सांसों की सरगम सुनाती हूँ। सृष्टि में लिप्त होकर मैंने कविता को श्रृंगार रूप में है पाया। अपने मन के उद्गारों को अक्सर मैं गाकर स्वर और छंदों में सजाती हूँ, स्वर और छंदों में सजाती हूँ। गीत रखी हूँ, सुनिएगा। स्वागत है। बहुत बहुत धन्यवाद। मैं नहीं गाती, मेरे स्वर में गीत उनका गाता है, मैं नहीं गाती। याद उनकी जब आती है, याद उनकी जब आती है, विरह गीत बन जाता है, मैं नहीं गाती। मेरे स्वर में गीत उनका गाता है, मैं नहीं गाती। क्या बात है। बंद रखती हूँ जी। जब मेरी सांसों में प्रेम पुरवैया लहराए, दिल की गहराइयों से अंबर तक प्रीत छाए। होठों की परिधि में तब, होठों की परिधि में तब संगीत नया बन जाता है, मैं नहीं गाती। मेरे स्वर में गीत उनका गाता है, मैं नहीं गाती। मेरे शब्दों में भी कशिश है, गौर फरमाइएगा, मेरे शब्दों में भी कशिश है। मेरे शब्दों में जो कशिश है, मैंने अब तक गाया है। मेरे गजल गीत ही मेरे जीवन उनकी छाया है। मैं तो हूँ एक धार स्वर की, मैं तो हूँ एक धार स्वर की, संगीत रिदम मुझे बुलाता है, मैं नहीं गाती। मेरे स्वर में गीत उनका गाता है, मैं नहीं गाती। याद उनकी जब आती है, याद उनकी जब आती है, विरह गीत बन जाता है, क्या बात। मैं नहीं गाती। मेरे सुर में गीत उनका गाता है, बहुत सुंदर कविता जी, बहुत गाता सुंदर। है, गाता है। बहुत सुंदर। बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद। बहुत अच्छा। अब मैं आप डॉक्टर कविता भट्ट जी को बुलाना चाहूँगी, आप आकर प्रस्तुति दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। और एक छोटी सी गीतिका आप सभी को निवेदित करती हूँ, आशा है आप सभी को पसंद आएगी। बुरास की नई कली किवाड़ खोल कर चली, सखी वसंत आ गया, दिशा दिगंत छा गया। बुरास की नई कली किवाड़
कर चली, सखी वसंत आ गया, दिशा दिगंत छा गया। बहुत अच्छा, बहुत पहाड़ियों का यह नगर, पहाड़ियों का यह नगर, गीत गुनगुना रहा, मुक्त भाव ये निर्झर, संगीत झनझना रहा। बहुत सुंदर। पर्वतों के कंठ में सुवास घोल कर चली, सखी वसंत आ गया, दिशा दिगंत छा गया। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। धन्यवाद। ये डाल डाल झूमेगा, ये पात पात घूमेगा, ये डाल डाल झूमेगा, ये पात पात घूमेगा, मन में आस है भरी, शाख सब होगी हरी। कितना सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। मन में आस है भरी, शाख सब होंगी हरी, एक किरण जो छू गई, नन्ही सी डोल कर चली, सखी वसंत आ गया, दिशा दिगंत छा गया। बहुत सुंदर। बहुत अच्छा। किवाड़ गाँव के विकल, झूम कर खुलेंगे कल। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। किवाड़ गाँव के विकल, पलायन पर ये पंक्तियां हैं। जी। किवाड़ गाँव के विकल, झूम कर खुलेंगे कल, अब रंग जाएंगे बदल, सब जाए संवर संवर। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। कानों में प्रेम गीत ये घोल घोल कर चली, सखी वसंत आ गया, दिशा दिगंत छा गया। कानों में मीठे प्रेम बोल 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 कर चली, बहुत सुंदर। आहा। कानों में मीठे प्रेम बोल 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 कर चली, सखी वसंत आ गया, ही दुष्यंत छा गया। कर्णाश्रम एक है जहाँ पर शकुंतला का जो आश्रम था शकुंतला का, तो शकुंतला की तरफ से ये पंक्तियाँ कि कानों में प्रेम मीठे बोल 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 कर चली, सखी वसंत आ गया, ही दुष्यंत छा गया। कितना सुंदर। सखी वसंत आ गया, पुरांस की नई कली, किवाड़ खोल कर चली, सखी वसंत आ गया, सखी वसंत आ गया, सखी वसंत आ गया, दिशा दिगंत छा गया। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत मधुर आवाज में आपने बहुत सुंदर प्रस्तुति दी है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। दर्शकों को भी धन्यवाद जी, और आप सभी को धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद। अभी मैं आमंत्रित करना चाहूँगी पल्लवी रस्तोगी जी को, आप आइए। बसंत ऋतु पर कुछ पंक्तियाँ लेकर हाजिर हुई हूँ, सुनिएगा। जी, स्वागत। पतझड़ के मौसम के बाद बसंत ऋतु अब आई है, पतझड़ के मौसम के बाद बसंत ऋतु अब आई है, बागों में जाकर देखो एक एक कली मुस्काई है। बहुत सुंदर। फूलों की कतारें बल खाती मौसम ने ली अंगड़ाई है, हो फूल या इंसान कोई सबको ही मस्ती छाई है। बसंत ऋतु मन भावन सी खुशियाँ ही खुशियाँ लाई है, पतझड़ के मौसम के बाद बसंत ऋतु अब आई है, बसंत ऋतु अब आई। शुक्रिया। एक श्रृंगार का मुक्तक रखना चाहती हूँ। जी, स्वागत है। तुझे अपना बनाने की ये जिद
भी छोड़ दी मैंने, वाह। तुझे अपना बनाने की ये जिद भी छोड़ दी मैंने। कसम तुझको ही चाहूंगी, कसम तुझको ही चाहूंगी, कसम ये तोड़ दी मैंने। क्या कहना है। कसम तुझको ही चाहूंगी, कसम ये तोड़ दी मैंने। बसंत पड़ी में थी विद्रोह स्वर। बंद मटकी में जो बरसों से तेरी यादें, पड़ी थी बंद मटकी में जो बरसों से तेरी यादें, विसर्जित कर इन्हें गंगा में मटकी फोड़ दी बहुत सुंदर, बहुत मैंने। सुंदर। विसर्जित कर इन्हें गंगा में मटकी फोड़ दी मैंने। कसम ये तोड़ दी मैंने, बहुत सुंदर, जिद बहुत भी सुंदर। छोड़ दी मैंने। वाह, क्या कहने हैं पल्लवी, बहुत सुंदर प्रस्तुति। अभी मैं नीलम बिष्ट जी को आमंत्रित करती हूँ, आप आइए। बहुत बहुत धन्यवाद कविता जी। और एक कविता की प्रस्तुति पहले दूंगी। छोटी सी कविता है जिसका शीर्षक है प्रेमजयी। हम सब लोग कोरोना काल से गुजर रहे हैं और मैं समझती हूँ कि बसंत तो है ही, लेकिन इसकी भी अपनी एक प्रासंगिकता है कि हम इस महामारी को फेस कर रहे हैं। तो इसी संदर्भ में प्रेमजयी इसका शीर्षक है कविता का, कि बुरे दिनों में झूठ कतई छिपाया नहीं जाता। वाह, बुरे दिनों में झूठ कतई छिपाया नहीं जाता, सारे आवरण तोड़ वह उभर आता है। इस महामारी ने जिसके अंदर जो था उसे उजागर किया है। बहुत सुंदर। किसी के अंदर का देव अवतरित हो जीवन सुधा बांट रहा है, तो किसी के अंदर का दानव छल से विष पिला रहा है। सुंदर, बहुत सुंदर। किसी के अंदर का देव अवतरित हो जीवन सुधा बांट रहा है, तो किसी के अंदर का दानव छल से विष पिला रहा है। बहुत अच्छे। करुणा भूखे को भोजन दे रही है, मासूम असहाय का संबल बनी है। करुणा भूखे को भोजन दे रही है, असहाय का संबल बनी है, तो वितृष्णा मासूमों पर घात कर रही है। किंतु भूलना नहीं, युद्ध की अवधि तो क्षणिक होती है बिल्कुल। और शांति की स्वीकृति सनातन है। महामारी के इस रणभूमि में जयी तो प्रेम को ही होना है। बहुत सुंदर। तो इस आशा के साथ कि प्रेम की ही जय होगी, शांति की ही स्वीकृति है आखिर। और चंद पंक्तियां मैं तरन्नुम में सुनाना चाहूँगी। स्वागत है, स्वागत। आपका। धन्यवाद। किस किस तरह निबाह किए जिंदगी के साथ, कितने किए दर्द दफन एक हंसी के साथ। वाह, क्या कहना है। किस किस तरह कायम रखे क्या वास्ता ऐसे हबीब से, कायम रखे क्या वास्ता ऐसे हबीब से। बहुत अच्छे। बहुत मिलते हैं तकल्लुफ में फ़कत बेदिली के साथ। बहुत सुंदर। किस किस तरह। बहुत बहुत धन्यवाद। वो हम सफ़र तो है मगर हम जुबान नहीं। आहा, वो हम सफ़र तो है मगर हम जुबान नहीं। जैसे कि उम्र की हो बसर अजनबी के साथ। वाह, वाह, किस किस तरह निबाह किए जिंदगी के साथ। और अगला शेर है कि दौलत के साथ शोहरतें उसको नसीब है। दौलत के साथ शोहरतें उसको नसीब है। जिसके रहे हैं पैर ज़मीं
इस ज़मीं के साथ। बहुत सुंदर, वाह। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, किस तरह। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत अच्छे। बहुत सुंदर। स्याहे सफर में साथ न था, अक्स भी मेरा। स्याहे सफर में साथ न था, बहुत सुंदर। अक्स भी मेरा। हमरा सैकड़ों है मिले रोशनी के साथ। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, वाह। किस तरह आ जाए दिल के रास्ते, छाए वजूद पर। आ जाए दिल के रास्ते, छाए वजूद पर। होती नहीं सरहद कोई भी मौसीकी के साथ। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, क्या बहुत बात सुंदर, किस बहुत सुंदर। तरह। बहुत अच्छे, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर प्रस्तुति दी है, बहुत सुरीली आवाज़ में। बहुत बहुत बधाई आपको। और अब मैं आमंत्रित करना चाहूँगी सीमा जी को। बहुत बहुत धन्यवाद कविता जी। एक छोटी सी कविता वसंत को लेकर फिर से। और वसंत आए और होली का नाम ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। होली का नाम आते ही सबके मन जो है, रोम रोम हमारा पुलकित हो उठता है। तो वसंत और होली को लेकर मेरी अगली प्रस्तुति। स्वागत है। छाया वसंत और ये फागुन का महीना, छाया वसंत और ये फागुन का महीना। रंगों की जो बहार यहाँ, जो हमारे देश में रंगों की बहार है, होली की बहार होती है। रंगों की जो बहार यहाँ बाहर कहीं ना। छाया वसंत और ये फागुन का महीना। और आज हम सभी यहाँ एकत्रित हुए हैं बिल्कुल वैसे ही, गुलदान के फूलों की तरह आज जो मिले। गुलदान के फूलों की तरह आज जो मिले। मौसम भी यहाँ रंगारंग हो रहा, मौसम भी यहाँ रंगारंग हो रहा। रंग तन पर लगा मन मगन हो रहा, रंग तन पर लगा मन मगन हो रहा। रूठों को मनाने का यहाँ जतन हो रहा। जब होली मनाते हैं तो सबसे पहले जो रूठे हैं उनको मनाने का प्रयास किया जाता है होली के बहाने, रंगों के बहाने। तो रूठों को मनाने का यहाँ जतन हो रहा। रंग तन पर लगा मन मगन हो रहा। और एक अंतिम मुक्तक है, होली मनाने से पहले यह विचार लें, होली मनाने से पहले यह विचार लें। दुश्मन के गले में भी प्रेम हार डाल दें, दुश्मन के गले में भी प्रेम हार डाल दें। और अब गौर कीजिएगा, दुश्मन के गले में भी प्रेम हार डाल दें। अरे घास फूस की तो बहुत जल चुकी होली, घास फूस की तो बहुत जल चुकी होली। आहुति दुर्गुणों की इस होली में डाल दें, आहुति दुर्गुणों की इस होली में डाल दें। होली मनाने से पहले यह विचार लें। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को। होली की शुभकामनाएं, आने वाले वसंत की शुभकामनाएं। और फिर से मैं कविता जी को मंच पर आमंत्रित करती हूँ। बहुत धन्यवाद, बहुत सुंदर प्रस्तुति दी आपने, बहुत धन्यवाद। थैंक यू सो मच। एक सभी को पुनः प्रणाम करती हूँ और एक छंद से फिर शुरुआत करती हूँ। पावन नाम है गंगा, मिलती है हरिद्वार। बद्री केदार मोक्ष धाम, लगती नैया पार, लगती नैया पार। संकट कटे हमारे, अति ही प्यारा नाम, नमन करते सारे। हरी दिशा हरियाली है, जैसे रिमझिम सावन। कविता कहती आज, देवभूमि है पावन, देवभूमि है पावन।
बहुत श्रृंगार लिखती हूँ, श्रृंगार की 4 पंक्तियाँ स्वागत, से शुरुआत करती हूँ। स्वागत आपका। बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद। कविता हूँ कवि की मैं, श्रृंगार लिखती हूँ, नगमे सुबह और शाम, दिन रात गढ़ती हूँ। मैं प्रेम उपासक मीरा के पद चिन्हों पर चल कर, ब्रज की बांसुरी बन होठों में मैं श्याम की सजती हूँ, मैं श्याम की सजती हूँ। श्रृंगार की 4 पंक्तियाँ और रखूंगी, सुनिएगा। दिखा कर अपनी सूरत को तड़पा गया कोई, दिखा कर अपनी सूरत को तड़पा गया कोई, चुरा कर मेरी निंदिया को मुझे जगा गया कोई। मैं उसकी यादों को सिमरन करती हूँ। आगे सुनिएगा, चौथी पंक्ति में समर्थन चाहूंगी। मैं उसकी यादों को सिमरन करती हूँ, कविता के दिल में प्रेम ज्योति जगा गया कोई, जगा गया कोई। 4 पंक्तियाँ फिर रखती हूँ, सुनेगा। तुम्हारा प्यार मेरे लिए सांसों की माला है, तुम्हारा प्यार मंदिर का पावन उजाला है, रिमझिम बारिश सावन सा है प्यार तुम्हारा, कविता धन्य हुई प्रेम अद्भुत निराला है, कविता धन्य हुई प्रेम अद्भुत निराला है। 4 पंक्तियाँ फिर रखती हूँ, सुनिएगा, मुक्तक की। स्वागत है। बहुत बहुत धन्यवाद। तेरे यादों के आने से हलचल सी होती है, तेरे यादों के आने से हलचल सी होती है, मेरी आँखों की पलकों में तेरी यादें ही सोती हैं, मेरी आँखों की पलकों में तेरी यादें ही सोती हैं। सांसों की सरगम बांधे 7 जन्मों का नाता, जब सांसों की सरगम 7 जन्मों का नाता बांध देती है, फिर क्या होता है, सुनिएगा। सांसों की सरगम बांधे 7 जन्मों का नाता, तेरे जाने से मेरे दिल की धड़कन भी रोती है, तेरे जाने से मेरे दिल की धड़कन भी रोती है। बहुत सुंदर कविता। बहुत बहुत धन्यवाद। एक छोटा सा गीत रखना चाहूंगी बसंत पे। स्वागत। बहुत धन्यवाद। स्वागत। ऋतुराज ने आकर धरा पर पीत रंग फैलाया, पीली सरसों के खेतों ने सबके मन को हर्षाया, ऋतुराज ने आकर धरा पर पीत रंग फैलाया, शुभते बोझे मन को प्रणय गीतों से सजाया, प्रकृति की सुंदरता का रमणी एहसास दिलाया, ऋतुराज ने आकर धरा पर पीत रंग फैलाया, नवगीत नवसृजन संग निश्चल प्रीत को दिखाया, पाखी ने भी आकर मन भवन सावन का गीत सुनाया, ऋतुराज ने आकर धरा पर पीत रंग फैलाया, बसंत के विहान में सजने का त्योहार है आया, बसंत के बिहान में सजने का त्योहार है आया,
गौरी ने भी सज तज कर प्रियतम साजन को लुभाया। बहुत सुंदर। ऋतुराज ने आकर धरा पर पीत रंग फैलाया। पीली सरसों के खेतों ने सबके मन को हर्षाया। ऋतुराज ने आकर धरा पर पीत रंग फैलाया। पीत रंग फैलाया। सभी को बसंत की बहुत बहुत शुभकामनाएं और सभी दर्शकों को धन्यवाद करना चाहती हूँ आज के कार्यक्रम के लिए। और सभी अपनी आमंत्रित कवित्रियों को, सीमा जी, नीलम बिष्ट जी और पल्लवी जी, कविता जी को बहुत बहुत आभार प्रकट करती हूँ। आप सभी आकर मंच की शोभा बढ़ा के गए हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों का फिर से मैं पुनः धन्यवाद करना चाहती हूँ। सभी का धन्यवाद करते हुए बहुत बहुत धन्यवाद, आभार।